मैं असली वजन बढ़ाने वाला शेक हूँ। मैं बहाने सुनते सुनते थक गया हूँ। शरीर को कैलोरी, प्रोटीन, निरंतरता चाहिए। मैं हूँ केला, कार्ब्स का सीधा वार करता हूँ, जल्दी ऊर्जा देता हूँ, शरीर को भरता हूँ। मुझे हल्का मत समझना, मेरे बिना ये शेक आधा अधूरा है। मैं हूँ दूध, बेस हूँ इस पूरी ताकत का। प्रोटीन और कैल्शियम से शरीर को भर देता हूँ। मेरे बिना ये सब बस पेस्ट है, ताकत नहीं। मैं ओट्स हूँ, मैं धीरे पचता हूँ, मैं लंबे समय तक ऊर्जा देता हूँ। अगर आप वजन बढ़ाना चाहते हैं तो आपको स्थिर ईंधन की जरूरत है। मैं उनके लिए नहीं हूँ जो जल्दी हार मान लेते हैं। सुनो, मैं हूँ पीनट बटर, कैलोरी का असली बॉस। हेल्दी फैट और प्रोटीन भरकर ताकत बनाता हूँ। मुझे कम डाला तो असर भी कम होगा।